हार्ड हिटिंग व्लॉग्स। हेलो व्यूअर्स, भी आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है बात बिगड़ी तो लोकसभा चुनाव में हो सकती है इंडिया गठबंधन की फ्रेंडली फाइट। दोस्तों, बन रहे हैं ऐसे हालात। सियासी जानकारों का कहना है कि तमिलनाडु की तरह ही पौंडीचेरी और झारखंड में भी गठबंधन में शामिल दलों का पहले से ही सामंजस्य बना हुआ है। पौंडीचेरी में जहां डीएमके और कांग्रेस का गठबंधन है, वहीं झारखंड में जेएमएम और राजद समेत कांग्रेस मिलकर सियासी मैदान में चुनाव लड़ते आए हैं। इसीलिए यहां पर भी गठबंधन के सियासी दलों में टिकट बंटवारे को लेकर बहुत मशक्कत करने की ज़रूरत नहीं आ रही है। दोस्तों, राजनीतिक जानकारों का कहना है कि जिन राज्यों में गठबंधन में शामिल सियासी दल पहले से ही आपस में मिलकर चुनाव लड़ते आए हैं, उन राज्यों में परिस्थितियां अन्य राज्यों की तुलना में ज़्यादा बेहतर और आसान नज़र आ रही हैं। लेकिन कई राज्य ऐसे हैं जिसमें गठबंधन में शामिल दल आपस में कांटे की टक्कर से सियासी लड़ाई लड़ते आए हैं। उन राज्यों में गठबंधन को सबसे ज़्यादा टिकट बंटवारे पर मशक्कत करने की ज़रूरत लग रही है। सूत्रों की माने तो गठबंधन में टिकट बंटवारे पर उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, पश्चिम बंगाल और केरल में नए समीकरणों के लिहाज से बहुत कुछ समायोजित करने की ज़रूरत है और फिर उसी आधार पर टिकट बंटवारे की योजना बन रही है। सूत्रों का मानना है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी से टिकट बंटवारे पर टकराहट की स्थिति बनती हुई नज़र आ रही है। उत्तर प्रदेश में लोकसभा की 80 सीटें आती हैं। इसमें फ़िलहाल प्रमुख विपक्षी दल समाजवादी पार्टी ही है, लेकिन इंडिया गठबंधन में समाजवादी पार्टी, कांग्रेस, राष्ट्रीय लोकदल, अपना दल कृष्णा पटेल गुट और पश्चिम में दलित नेता चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी भी शामिल है। सूत्रों के मुताबिक यहाँ पर सीटों को लेकर पेच इसलिए फंसा है क्योंकि समाजवादी पार्टी 20 से ज़्यादा सीटें विपक्षी दलों को नहीं देना चाहती है, जबकि कांग्रेसी, आरएलडी और अपना दल समेत चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी 40 सीटों पर चुनाव लड़ने का दावा कर रही हैं। इसमें 25 सीटें कांग्रेस और 12 सीटें राष्ट्रीय लोकदल की ओर से मांग हो रही है। इसी तरह टिकटों का सियासी पेच दिल्ली, पंजाब, पश्चिम बंगाल और केरल में भी फंसता हुआ नज़र आ रहा है। पश्चिम बंगाल में 42, पंजाब में 14 और केरल में 20 लोकसभा सीटें हैं। दोस्तों, पत्रकारों का कहना है कि पश्चिम बंगाल में टीएमसी और लेफ्ट के बीच में सीधी प्रतिस्पर्धा रही है, जबकि यहाँ के कुछ इलाकों में कांग्रेस का भी अपना मजबूत प्रभाव बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पर ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस मजबूत स्थिति में है। इसलिए वह सीटों के लिहाज से भी अपनी मजबूत दावेदारी कर रही है। पंजाब में और दिल्ली में कांग्रेस विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया में भी है और इन दोनों राज्यों में प्रमुख सियासी दल भी है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि दिल्ली में जिस तरीके से पिछले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 2 नंबर पर रही थी, इसीलिए यह वहाँ सीटों में अपनी मजबूत दावेदारी कर रही है। पंजाब में लगातार आम आदमी पार्टी की ओर से आवाज़ उठ रही है कि वह कांग्रेस के साथ मिलकर सियासी मैदान में किस्मत नहीं आजमाना चाहती। इसी तरह केरल में कांग्रेस और वामपंथी दलों के बीच में टिकटों की टकराहट नज़र आ रही है। हालांकि गठबंधन से जुड़े सूत्रों का कहना है कि जल्दी कुछ समय में सीटों के बंटवारे का पूरा फार्मूला निकालकर टिकट की तैयारी शुरू कर दी जाएगी। सूत्रों का मानना है कि कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर टिकटों के बंटवारे में आपसी सामंजस्य बनता हुआ बिल्कुल नहीं दिख रहा है। इसमें पंजाब, दिल्ली और केरल समेत उत्तर प्रदेश शामिल है। अनुमान यही लगाया जा रहा है कि अगर इन राज्यों में आपसी सामंजस्य पर सीटों का बंटवारा नहीं होता है तो आने वाले लोकसभा चुनाव में फ्रेंडली फाइट भी हो सकती है, यानी कि जो दल एक राज्य में इंडिया गठबंधन के बैनर से चुनाव लड़ेंगे, वहीं दूसरे राज्य में आमने सामने भी चुनावी मैदान में हो सकते हैं। हालांकि विपक्षी दलों के गठबंधन में शामिल एक प्रमुख नेता बताते हैं कि इस तरीके की परिस्थितियां फिलहाल नहीं आने वाली हैं। उनका कहना है कि उनके गठबंधन में शामिल नेता इन सभी सियासी मुद्दों का हल निकालकर जल्दी चुनावी मैदान में प्रत्याशियों की घोषणा करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।